हेलो फूडीज़, आज हम बनाने जा रहे हैं मोस्ट टेस्टीएस्ट एंड गर्ल्स फेवरेट गोलगप्पे का पानी एंड मसाला, जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और बाहर के पानी से तो जेन्युइनली हेल्दी ही होता है। जिसके लिए हमने धनिया लिया है, थोड़ा सा पानी डाल के उसे ग्राइंड कर लिया है, ऐसा कुछ दरदरा सा मिक्सचर रेडी करा है। उसके बाद हमने इसमें सॉल्ट डाला है, मिर्च डाली है और अमचूर पाउडर डाला है और थोड़ी सी काली मिर्च भी डाली है और इत्तू सी हमने हींग भी डाली है, जस्ट फॉर द एनहेंसमेंट ऑफ टेस्ट। उसके अलावा हमने भुना हुआ जीरे का पाउडर डाला है, चाट मसाला डाला है। चाट मसाला और भी टेस्ट को एनहेंस कर देता है। उसके बाद हमने इमली वाटर डाला है, जो हमने आधे पौन घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिया था। उसे अब हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब 95% हमारा रेडी है ऑलरेडी। इसमें हमने आइस क्यूब डाले हैं, रायते की बूंदी आती है वो डाला है और थोड़ा सा और टेस्ट एनहेंस करने के लिए हमने इसमें प्याज भी डाला है। इट्स टोटली ऑप्शनल, आपको डालना है आप डाल सकते हैं, नहीं डालना आप नहीं डालें। और ये हमारा रेडी बहुत ही सिंपल है। मीनवाइल अब हम इसका मसाला रेडी करते हैं, जिसके लिए हमने बॉइल्ड आलू लिए हैं। बॉइल्ड आलू में हमने नमक, मिर्च, भुना हुआ जीरे का पाउडर, इत्तू सी काली मिर्च और चाट मसाला और प्याज भी डालें। इट्स अगेन टोटली ऑप्शनल, आपको डालना है आप डाल सकते हैं, नहीं डालना है आप नहीं भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम इमली का वाटर या गोलगप्पे का पानी जो हमने रेडी करा है वो डाल दें, थोड़ा सा डाल दें और उसे अच्छे से मिक्स कर लें। नाउ टाइम टू सर्व द टेस्टीएस्ट स्नैक, और बहुत ही सच में टेस्टी और बाहर से तो जेन्युइनली हेल्दी भी होता है, तो मस्ट ट्राई इट गाइज। क्या हम गोलगप्पे के भी कुछ बेनिफिट्स जान ले? गोलगप्पे स्टमक को भी हैप्पी रखता है, मूड को भी बहुत अच्छा रखता है, और गोलगप्पे का स्टॉल हो और दोस्ती ना बढ़े, ऐसे कैसे हो सकता है? तो गाइस ट्राई इट, दोस्ती बढ़ाओ, स्टमक को हैप्पी रखो। बाय। और अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब कर दें।